दोस्तों आज हमारे पास है GS 300 2008 मॉडल। इसमें मसला यह है कि इंजन घूम रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। इंजन क्रैंक बट नो स्टार्ट। अभी देखते हैं। इसका RPM का जो गेज है वो हिल रहा है, तो इसका मतलब है कि इसका क्रैंक सेंसर और कंप्यूटर एक्टिव है। तो ये हिल रहा है, ये एक्टिव है। तो हम कंप्यूटर को नहीं चेक करेंगे, इसका सबसे पहले फ्यूल प्रेशर चेक करते हैं, क्योंकि इसका RPM का गेज हिल रहा है इंजन क्रैंकिंग के टाइम। तो अभी इसका फ्यूल लाइन, ये हमारे पास फ्यूल गेज है 70% जो कार है इसमें आप चेक कर सकते हैं। मुख्तलिफ गाड़ियों का मुख्तलिफ कनेक्शन है। तो अभी हम यूज़ करने वाले हैं, ये टोयोटा के लिए है। बैटरी के साथ ये फ्यूल पाइप है। हमने यहाँ से क्लिप सिर्फ निकालना है, पाइप को डिस्कनेक्ट करना है। तो अभी हमने पाइप को डिस्कनेक्ट कर दिया है। ये ब्लू कनेक्टर जो है ये साइड में ब्लू है, ग्रीन है, इसको आपने प्रेस करना है। अभी हम इसमें फिक्स कर रहे हैं, ठीक। ये फ्यूल गेज अभी फिक्स किया है, सीरीज में मैंने फिक्स किया है। क्रैंक प्रेशर बिल्कुल ज़ीरो है। ये लाजिम 40-45 तक जाना चाहिए, लेकिन ये बिल्कुल ज़ीरो है। तो अभी खोलते हैं इसका फ्यूल पंप। ये गाड़ियों में ज़्यादा मसला फ्यूल का भी आता है, लेकिन कभी कभी फ्यूल फिनिश होता है, लेकिन यहाँ पे फ्यूल शो हो रहा है। तो देखते हैं, बहरहाल कभी कभी इसका जो फ्यूल टैंक है उसमें मसला होता है, खोल के मालूम पड़ेगा। लेकिन अगर फ्यूल है तो फिर इसका फ्यूल पंप डैमेज है। इलेक्ट्रिक इसका बिल्कुल सही है। इसके जब RPM का गेज क्रैंकिंग के टाइम में काम करता है तो फिर इसका इलेक्ट्रिक सिस्टम सही रहता है 80%। तो ये फ्यूल पंप का लोकेशन है, पैसेंजर सीट के नीचे, पीछे जो सीट है उसके नीचे, ड्राइवर साइड के पीछे। ये टूल्स भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टूल्स बेटर रहेगा, टूटने का खतरा नहीं होता है। तो हमने इसी तरीके से इसको निकालना है।
तो ये रहा फ्यूल पंप। पेट्रोल ज़्यादा है गाड़ी में, पेट्रोल का मसला नहीं है, फ्यूल पंप के अंदर कुछ मसला है। लेकिन इसका जो फ्यूल है बहुत डार्टी है। इसमें एक पाइप लगा होता है, इसको भी आपने प्रेस करके निकालना है। ये जो दूसरे साइड है टैंकी का, उससे ये फ्यूल इसमें यहाँ पे कन्वर्ट होता है। ये पाइप दोनों टैंकी का जो पेट्रोल का लेवल है उसको मेंटेन रखता है। फ्यूल पंप को मैंने चेंज कर दिया है। अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं फ्यूल पंप का जो ख़राब है, और उसके बाद दिखाएंगे इसका अंदर जो फ्यूल ब्लैक निकला। अभी बिल्कुल एक तरह से गाड़ी स्टार्ट हो गया है, तो फ्यूल पंप भी दिखाते हैं। ये फ्यूल पंप है उसका पुराना वाला, इसको मैंने चेंज किया। और इसका फ्यूल देखो कितना काला है, तो मैंने फ्यूल निकाला, नया फ्यूल इसमें ऐड किया है, तो इसी वजह से इसका फ्यूल पंप डैमेज हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।